हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको एसएसडी अपग्रेड करने के बारे में बताऊंगा कि एसएसडी अपग्रेड कैसे करते हैं। तो देखिए, जैसे कि ये मेरा लैपटॉप है, इसमें जो एसएसडी है वो है सैमसंग की NVMe 256 GB। आप देख सकते हैं 256 GB है। हम इसको 512 GB में अपग्रेड करेंगे। तो ये मेरी एसएसडी है, जो देख सकते हैं आप, इंटेल एसएसडी 512 GB। तो हम इसको अपग्रेड करेंगे इस लैपटॉप में। ये मेरा डेल का लैपटॉप है, लैटिट्यूड 7300। तो सबसे पहले हम लैपटॉप को कर लेंगे शट डाउन। जैसे ही शट डाउन करते हैं हम लैपटॉप को, लाइट बंद होना ज़रूरी है। तो ये हो गया हमारा लैपटॉप शट डाउन। अब ये आ गया हम लैपटॉप की बैक साइड में। ये मैंने स्क्रू निकाल दिए। ये देखिए, ये लैपटॉप का बैक साइड है, ये हमारी रैम है, ये एक स्लॉट खाली है, ये हमारा वाईफाई है। सबसे पहला काम क्या करना है, हमें बैटरी को निकालना है। सबसे पहला काम हमारा बैटरी को निकालना ही होता है, क्योंकि अगर बोर्ड में पावर रहेगी तो शॉर्ट सर्किट होने का चांस रहता है, जिससे पूरा मदरबोर्ड डैमेज हो सकता है। ये हमारा एसएसडी है। यहाँ पर 3 स्क्रू लगे हुए थे जो मैंने खोल दिए हैं। इसको आराम से बाहर निकालेंगे। ये देखिए, ये 256 की है और हम 512 लगाएंगे। जो हमारी ये है 512 में हम अपग्रेड करेंगे। इसको बड़े ध्यान से ही पिन मैच करके उसको अंदर डालना होता है। जैसे करके इसको थोड़ा आराम से पुश कर देना है और ये लग जाती है। और इसका आगे का कवर लगा देते हैं। ये थर्मल पेस्ट होता है पीछे, थर्मल रबड़, जिससे हीट सिंक रहता है हमारा, मतलब हीट नहीं होती ज़्यादा एसएसडी। तो हम इसको स्क्रू लगा लेंगे। ये मैंने स्क्रू लगा दिया है। और हाँ, इस एसएसडी में हमारी विंडो 10 इंस्टॉल है, जो मेरे पुराना लैपटॉप था उसकी एसएसडी है ये। तो इसमें विंडो 10 इंस्टॉल है, हमें ऑलरेडी इंस्टॉल, मतलब इसमें ऑलरेडी इंस्टॉल है, तो हमें दोबारा इंस्टॉल नहीं करना है कुछ भी। अब हमें क्या करना है कि बैटरी को लगा लेना है। बैटरी को बड़े प्यार से पुश करना है। ये बैटरी लगने के बाद हमारी बैटरी लग गई है। अब इसको हम बंद कर देंगे बड़े प्यार से। हाँ, ये बंद हो गया। ये हमने सारे स्क्रू लगा दिए हैं इसके। अब लैपटॉप को करेंगे हम ऑन। ये देखिए, ये लैपटॉप ऑन हो गया है। जैसे कि मैंने आपको बोला था, ये मेरे पुराने वाले एसएसडी और पुराने वाले लैपटॉप के एसएसडी है, जिसमें ऑलरेडी विंडो 10 इंस्टॉल है। हम इसकी उसमें जाके देख लेते हैं। ये देखिए, ये 512 GB है कैपेसिटी, आप देख सकते हैं। तो ये हमने अपग्रेड कर दिया।